الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون صدق الله العظيم فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين أو كما قال عليه الصلاة والسلام اسٹیج پر تشریف فرما علماء کرام ائمہ عظام اس گاؤں کے علاقے کے بزرگوں بھائیوں نوجوانوں عزیز بچوں اور بچیوں اور پردہ نشیں ہماری اسلامی ماں بہنیں اور بیٹیاں اللہ رب العالمین نے بے حد کرم اور فضل فرمایا کہ ہم کو اور آپ کو اس نورانی اور قرآنی محفل میں بیٹھنے کی توفیق عطا فرمائی یہ اللہ کا کرم اس کا فضل اور اس کا احسان ہے اللہ رب العالمین ہم سب کو بار بار ایسی مجلسوں میں بیٹھنے کی توفیق عطا فرمائے ماشاءاللہ آپ کے سامنے ابھی تھوڑی دیر پہلے دو بچوں کی دستار بندی ہوئی اور سونے پہ سہاگا یہ کہ بچوں کے والدین کی طرف سے ہمارے محترم حضرت مولانا رحیم الدین صاحب دامت برکاتہم العالیہ اور میرے عزیز مکرم مفتی محمد ارشد صاحب اور اس ناکارہ کے سر پہ بھی پگڑی باندھی گئی اللہ تعالیٰ اس پگڑی کی لاج رکھنے کی توفیق عطا فرمائے چھوٹے سے مکتب میں ماشاءاللہ دو دو بچے حافظ قرآن ہو رہے ہیں اور بچیوں نے مولویت کی عربی کی تعلیم شروع کی ہے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین اس مکتب کو دن دوگنی رات چوگنی ترقیات سے نوازے ابھی ہم جب آ رہے تھے ہمارے گاؤں والے ساتھیوں نے ماشاءاللہ ایک جھنڈا لے کر کے اور بہت زور و شور کے ساتھ استقبال کیا نعرے بھی لگائے ایک بیچاری عورت کہہ رہی تھی نو کون لیڈر آروہین وہ بیچاری سمجھ رہی تھی کہ بھائی ایسے نعرہ بازی اور یہ جھنڈا وغیرہ یہ تو بھائی لیڈروں کا کام ہوتا ہے تو اس کے تعلق سے مجھے چند باتیں عرض کرنی ہیں یہ جو جھنڈا ہے فی الحال یہ جمعیت علماء ہند کا جھنڈا ہے پڑوسی ملک میں بھی جمعیت علماء اسلام ہیں ان کا جھنڈا بھی یہی ہے اس جھنڈے میں 11 دھاریاں ہیں 11 6 کالی 5 سفید اور اس کے بہت سارے مطلب ہو سکتے ہیں سب سے بڑا مطلب آپ یہ سمجھ لیجئے کہ اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پر ہے کتنی چیزوں پر کلمہ نماز روزہ زکوٰۃ اور حج یہ تو ہے سفیدی اور اجاڑا ان کے علاوہ جو بھی کچھ ہے دنیا میں وہ سب تاریکی ہے اندھیرا ہے تو چمکدار اور سفید دھاری 5 ہیں تو گویا ارکان اسلام کتنے ہیں 5 ہیں دوسری بات کہ یہ جھنڈا یہ جمعیت علماء کا بھی جھنڈا نہیں ہے یہ جھنڈا جب اس کی حقیقت اور تہمے ہم جائیں گے تو یہ محمد الرسول اللہ کا جھنڈا ہے کس کا جھنڈا ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جھنڈا ہے اور جب مکہ مکرمہ فتح ہوا اس وقت اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ جھنڈا بنایا اور علماء فرماتے ہیں کہ یہ جھنڈا امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دوپٹہ تھا لوگڑا تھا اس لوگڑا میں 11 دھاریاں تھیں
छः काली और पाँच सफ़ेद। अम्मी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का दुपट्टा लेकर के आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने डंडा में बांस में उसको बना करके तान करके उसको लहराया और ये मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का और इस्लाम का झंडा है। 1919 में जब जमीयत उलमा हिंद कायम हुई तो ये बात आई कि जमीयत उलमा का कोई अपना निशान होना चाहिए, कोई पहचान होनी चाहिए, तो बाहमी मशवरे से ये तय पाया कि हमारा जमीयत उलमा का वही झंडा और वही निशान होगा जो फतह मक्का के मौके पर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का झंडा था। तो हम कतान इस झंडे के बारे में गलत फहमी में ना पड़ें, इसकी हम तोहीन ना करें। ये कोई मेरा आपका झंडा नहीं है, ये मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का झंडा है। अल्लाह ताला हमें बात समझने की तौफीक अता फरमाए। ये जमीयत उलमा हमारे अकाबरीन की जमात है। दारुल उलूम देवबंद के सबसे पहले तालिब इल्म हज़रत शेखुल हिंद मौलाना महमूदुल हसन साहब देवबंदी रहमतुल्लाह अलैह, उनके हुक्म और उनके इशारे पर 1919 में जमीयत उलमा हिंद को कायम किया गया और सबसे पहले इसके जो सदर बनाए गए वो हज़रत मौलाना मुफ्ती आज़म हिंद मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह रहमतुल्लाह अलैह सबसे पहले जमीयत उलमा हिंद के सदर थे। उनके बाद बहुत सारे सुदूर आते रहे। आज भी मौजूदा ज़माने में हज़रत मौलाना सैयद अरशद मदनी दामत बरकातहुम आलिया वो जमीयत उलमा हिंद के सदर हैं। जमीयत उलमा मुसलमानों की एक तंजीम है और ये मुसलमानों के जितने भी मसाइल हो सकते हैं उन मसाइल का हल करने के लिए हुकूमतों के आँखों में आँख डाल करके बात करती है। लॉकडाउन के ज़माने में आपने देखा कि हमारे मरकज़ निज़ामुद्दीन पर और हमारे हजरत जी हज़रत मौलाना मोहम्मद शाद साहब दाऊद बरकातहुम आलिया उनके ऊपर कैसे कैसे झूठे इल्ज़ामात लगाए। कोई भी ऊही चूही चैनल खोलो तो उसमें मरकज़ में ये हो गया और गोया इन्होंने इतना बड़ा बम ब्लास्ट कर दिया, कोरोना फैला दिया, ये कर दिया वो कर दिया। एड़ी चोटी के जोर लगाए इस्लाम दुश्मन ताकतों ने मरकज़ निज़ामुद्दीन को, जमाती अहबाब को, हमारे हजरत जी को बदनाम करने के लिए। देखा ना आपने सबने मंजर। अल्हम्दुलिल्लाह मरकज़ निज़ामुद्दीन की हिमायत में, हज़रत मौलाना साद साहब के हिमायत में, जमातों की हिमायत में सबसे पहले जो खम फटकार कर जो मर्द मुजाहिद मैदान में आया उस मर्द मुजाहिद का नाम है हज़रत मौलाना सैयद अरशद मदनी सदर जमीयत उलमा हिंद। आपने मीडिया काउंसिल के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में उनके खिलाफ मुकदमा दायर किया और अब भी मुकदमा चल रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह मेवात के उलामा नहू में इकट्ठे होते हैं हर महीना। आज भी मजलिस थी, मैं उसमें शरीक था। दो महीना पहले इकट्ठे हुए और उसमें से पांच आदमी चुने गए। मौलाना अरशद साहब मीलखेड़ला, मौलाना सईद साहब मालव, मुफ्ती जाहिद साहब, मौलाना शेर मोहम्मद साहब घासेड़ा और ये नाचीज जो आपके सामने बैठा हुआ है, पांच उलामा की कमेटी बनी। हम दिल्ली गए, निज़ामुद्दीन गए, उन वकीलों से उन जजों से हमारी मुलाकात हुई जो मरकज़ निज़ामुद्दीन के हमारे हजरत जी के जमातों के केसेस को जो देख रहे हैं उनसे हमारी मुलाकात हुई। अल्हम्दुलिल्लाह काम बहुत अच्छी तरीके से चल रहा है, हमारे बड़ों की निगरानी में चल रहा है। अल्लाह ताला तमाम केसेस को वापस फरमाए और बाइज्जत तरीके से हमारे मरकज़ निज़ामुद्दीन को और हमारे हजरत जी को अल्लाह ताला अपनी मुसनत पर बिठाए और उसको आबाद और शादाब फरमाए। आपसे भी मेरी दुआओं की दरख्वास्त है। इंशाअल्लाह 95% केस सब डिसमिस हो चुके, केस ही नहीं थे, सब इल्ज़ाम थे, झूठे इल्ज़ाम थे। अल्हम्दुलिल्लाह 95% मरकज़ निज़ामुद्दीन हमारे हजरत जी अमन में है। 5% मसला है, इंशाअल्लाह महीने दो महीने वो भी हल हो जाएगा और जैसे चहल पहल हमारी थी वहाँ आम दरफ्ती जमातों की इंशाअल्लाह वो शुरू हो जाएगी। तो मेरे अर्ज़ करने का मकसद ये है कि जमीयत उलमा हिंद है, कोई भी मसला हो जाए तो जमीयत उलमा के खुद्दाम सर से कफन बांध कर मुसलमानों की इस्लाम की हिफाजत में सामने आ जाते हैं। 1.5 साल पहले आपके गाँव में हमारे बुज़ुर्ग हज़रत मौलाना रहीमुद्दीन साहब के घर पे कुछ अनासिर आए, उन्होंने आके बदतमीज़ी की। अल्हम्दुलिल्लाह जैसे ही पता चला मैं खुद और हमारे अकाबरीन हमारे अहबाब यहाँ आए और आने के बाद पुलिस प्रशासन से, थानेदार से, एसपी से, डीसी से, एसडीएम से
जो कुछ हम कह सकते थे कर सकते थे वो अल्हम्दुलिल्लाह हमने किया, बाकी बाद में माफ़ी तलाफ़ी हो गई, इसमें अल्लाह की तरफ से भलाई है। ये हमारी जमीयत उलमा की एक मुख्तसर सी बात है। हमको चाहिए कि हम किसी भी तहरीक की मुखालफत ना करें। सब हमारे बुज़ुर्गों की तहरीकात हैं, उनकी बनाई हुई तरतीब है। मैं अल्हम्दुलिल्लाह 24 साल से जमीयत उलमा से चिमटा हुआ हूँ, उसके एक अदना खादिम हूँ, और दुआ ये करता हूँ कि अल्लाह मौत तक मुझे जमीयत उलमा हिंद का खादिम बनाए रखे, इस जमात से चिमटा रखे। ये मेरी दुआ है। आपसे मेरी गुजारिश है, जो हमारे साथी माशाल्लाह जमात में काम कर रहे हैं, बहुत बड़ा काम कर रहे हैं, कंधों पे हाथ रख रख के, ठोड़ियों में हाथ दे दे करके, अल्लाह के बंदे जो अल्लाह से दूर हैं उनको अल्लाह के नज़दीक कर रहे हैं। कितना बड़ा काम हो रहा है भाई, बताओ भाई, कितना बड़ा काम कर रहे हैं हमारे जमात वाले साथी। जमीयत वाले साथी हमारे बेचारे केस लड़ रहे हैं, मुसलमानों के लिए मकान बनवा रहे हैं, मस्जिद मदारिस बना रहे हैं, कहीं फ्लड आ जाता है, भूकंप आ जाता है, कोई परेशानी हो जाती है, वहाँ मदद करते हैं। कितना बड़ा काम कर रहे हैं। हमारी मस्जिद के इमाम साहब बच्चों को अलिबाता पढ़ा रहे हैं, कितना, बताओ भाई कितना बड़ा काम कर रहे हैं। बड़ा काम हो रहा है ना। तो ये सब हमारे बुज़ुर्गों की लाइनें हैं, अपने अपने तौर से सब दीन की खिदमत कर रहे हैं। किसी को ऊंचा किसी को नीचा नहीं समझना चाहिए, इसमें हमारा अपना नुकसान है, अपना नुकसान है। हमें तो यहाँ तक तालीम दी गई खुद कुरान हकीम के अंदर, वला तसुब्बुल्लज़ीन यदउना मिन दूनिल्लाह फयसुब्बुल्लाह अदवम बगैर इल्म। तुम तो बुतों को भी बुरा मत कहो, ये अल्लाह कुरान में फरमाते हैं, उनको गाली मत दो जो हमारे भाइयों ने माबूदान बातिला जो बिठा रखे हैं। तुम तो बुतों से बुरा भला मत कहो, ये हमारे लिए हक नहीं है। चाहे जाए कि हम अपने मुसलमान भाइयों को उलमा को, ये उस जमात से है, ये उस जमात से है, सब हमारे बुज़ुर्गों की जमात है, और सब चुन पुन जो निकल कर आई, ये सब दारुलूम देवबंद से निकल कर आई। भाई कहाँ से निकल कर आई? हज़रत शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह के दो शागिर्द मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह भी और हज़रत मौलाना इलियास साहब नव्वरल्लाहु मरकदहु भी, एक ने दावत और तबलीग का काम शुरू किया, एक ने जमीयत उलमा हिंद कायम की, एक ही उस्ताद के शागिर्द हैं और दोनों माशाल्लाह काम कर रहे हैं, और 100 साल के करीब इन जमातों को हो रहे हैं। अल्लाह ताला कयामत की सुबह तक इन दोनों जमातों को कायम दायम रखें।